तो सूप बनाने के लिए एक पैन में हमने ले लिया है 1 टेबल स्पून के करीब ऑयल। इसे थोड़ा सा गर्म होने देंगे और गर्म होने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कटे हुए अदरक और बारीक कटे हुए लहसुन। तो यहाँ पर 1 इंच के करीब मैंने अदरक ले लिया है, उसे बारीक कट कर लिया है और 7 कलियाँ लहसुन के लेकर मैंने उसे बारीक कट कर लिया है। तो ये हम इसमें डाल देंगे और इसे 30 सेकंड के लिए चलाएंगे इस तरह से मीडियम टू लो फ्लेम पर। हमें इसमें कलर नहीं लाना है, बस इसे हल्का सा सौटे कर लेना है ऑयल के साथ और फिर हम इसमें ऐड करेंगे वेजिटेबल्स। तो यहाँ पर मैंने 2 छोटे साइज़ वाले गाजर को बारीक कट कर लिया है और 7 बीन्स लिया है मैंने, उसे भी बारीक कट कर लिया है, वो भी मैं इसमें ऐड करूँगी। आप अपने मनपसंद कोई भी वेजिटेबल्स इसमें ऐड कर सकते हैं। तो इसे हम 2 मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे इस तरह से। हम इसे ज़्यादा कुक नहीं करेंगे, इसमें जो क्रंच है वो हमें बरकरार रखना है, उससे सूप का टेस्ट बहुत ज़्यादा इन्हेंस होता है और सूप पीने में मज़ा आता है। तो यहाँ पर अब हम इसमें ऐड कर देंगे 1/2 टी स्पून के करीब ब्लैक पेपर यानी काली मिर्च का पाउडर और इसे मैंने फ्रेश कूट के डाला है इसमें, इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। तो इन सारे इंग्रेडिएंट को साथ में सौटे कर लेना है और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे 1/2 टी स्पून सोया सॉस, 1/2 टी स्पून विनेगर, 1 टीस्पून के करीब रेड चिली सॉस। तो अब इन सभी इंग्रेडिएंट को साथ में अच्छे से सौटे कर लेना है और जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए उसके बाद अब हम इसमें ऐड कर देंगे पानी। तो यहाँ पर देखिए 1 लीटर के करीब मैंने पानी डाला है और ये लगभग 4 लोगों के लिए सूप बनकर तैयार होगा। इतनी क्वांटिटी में 4 लोग आराम से ये सूप एंजॉय कर सकते हैं। अब हम इसमें सॉल्ट डाल रहे हैं, तो हम यहाँ पर 1 टीस्पून ले रहे हैं, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। तो इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है और हमें इसमें बॉईल आने तक वेट करना है। तो देखिए इसमें एक अच्छा सा बॉईल आ चुका है। इस स्टेज पे अब हम इसमें डालेंगे, यहाँ पर मैंने 1 टेबल स्पून के करीब कॉर्नफ्लावर ले लिया है और थोड़े से पानी में उसे इस तरह से घोल के एक बैटर रेडी कर लिया है। तो अब वो हम इसमें डाल देंगे और उसे डालने के बाद हम इसे कंटिन्यू चलाएंगे, देखिए इस तरह से। और अभी सर्दियों का मौसम आ गया है तो कफ कोल्ड वगैरह आम हो चुका है, तो आप इस सूप को ज़रूर बनाएं, ज़रूर ट्राई करें, इससे बहुत रिलीफ मिलेगा कोल्ड और कफ के लिए। तो यहाँ पर सूप बनके तैयार है। तो अब हम इसमें बारीक कटे हुए धनिया ऐड कर देंगे, इससे इसमें खुशबू बहुत अच्छी आएगी। और यहाँ पर हमारा सूप बनकर तैयार है। यहाँ पर हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो अगर आपको भी कोल्ड या कफ है और आप उससे परेशान हैं तो इस सूप को ज़रूर बनाएं। इसमें अदरक है जो आपके गले के लिए बहुत अच्छा है और बच्चे भी इसे बहुत पसंद करेंगे। एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, बहुत जल्दी और बहुत इजीली बन के तैयार हो जाती है। तो अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो, थोड़ी सी भी हेल्पफुल रही हो, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक एंड बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो यहाँ पर देखिए हमारा हेल्दी सा टेस्टी सा सूप बन के तैयार है। थैंक यू फॉर वॉचिंग।